गुड मॉर्निंग क्लास LKG। ब्रिंग योर बुक, प्री प्राइमर बुक बेटा। टेक आउट करिए पेज नंबर 25। टिक द पिक्चर्स हैविंग ओ साउंड। इसमें बेटा ये जो पिक्चर्स दी हुई है, ये देखिए हमारे पेज पे ये जो पिक्चर्स दिया हुआ है, इसमें हमें देखना है कि ओ वर्ड कहाँ आ रहा है जिसमें ओ साउंड हो। तो ये देखिए पहली पिक्चर हमारी क्या है, डॉग की। और डॉग की स्पेलिंग क्या होती है, डॉग की स्पेलिंग क्या होती है बेटा, DOG, डॉग। तो डॉग में देखिए हमारे ओ साउंड आया है ना, ओ है यहाँ पर। तो यहाँ पर हमको क्या करना है, यहाँ दिया हुआ है टिक लगाना है, तो उस पिक्चर के सामने हमें टिक लगाना है। तो ऐसे हमने इसे टिक कर दिया। अब नेक्स्ट पिक्चर देखिए, टिन। ये टिन है और टिन की स्पेलिंग हम लोग क्या बनाते हैं, TIN, टिन। इसमें आपको बेटा कहीं ओ दिखाई दे रहा है, कहीं भी देखिए ओ है, T है, I है, N है, ओ तो हमें नहीं दिख रहा है कहीं भी। तो ओ नहीं है, तो इसलिए हम इसे नो मतलब क्रॉस कर देते हैं, क्योंकि इसमें हमारा ओ साउंड है ही नहीं। अब नेक्स्ट कप की पिक्चर में देखिए, कप की स्पेलिंग हम क्या बनाते हैं, CUP, कप, CUP, कप। कप में आपको ओ साउंड कहीं दिख रहा है कहीं नहीं है ना, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, क्रॉस कर देंगे। ठीक है। अब नेक्स्ट पिक्चर आइए, देखिए फ्रॉक पे। फ्रॉक की स्पेलिंग हम जो बनाते हैं वो होती है FROG, FROG, फ्रॉग। फ्रॉग में देखिए ओ है ना, ये देखिए, तो इसलिए इसको हम लोग टिक कर देते हैं। जिस पिक्चर में बेटा ओ रहेगा उसकी स्पेलिंग में उसे हमें टिक करना है। अब नेक्स्ट है लॉग। तो लॉग की स्पेलिंग होती है LOG, लॉग। तो लॉग में भी ओ साउंड है, इसलिए इसको भी हम लोग टिक करेंगे। ये है गर्ल। गर्ल मीन्स लड़की, तो इसकी स्पेलिंग क्या होती है, देखिए GIRL, गर्ल। गर्ल में तो बेटा ओ कहीं है नहीं, तो इसलिए हम लोग इसे क्रॉस कर देते हैं। अब ये आ गया टॉप। टॉप में, टॉप की स्पेलिंग क्या होती है, TOP, टॉप। टॉप में ओ साउंड है, हमें ओ मिल रहा है ना हमें, तो इसलिए हम लोग इसे टिक कर देते हैं। ऐसे ही बटरफ्लाई है, तितली, बटरफ्लाई जो हम पकड़ के उड़ाते हैं। देखिए रंग बिरंगी तितलियां जो हमारे पास आती हैं, इसको देखिए हम कैसे, इसकी भी स्पेलिंग हम लोग ऐसे ही पढ़ते हैं। देखिए क्या दिया है, BUTT। डबल टी क्यों है बेटा, क्योंकि यहाँ 2 टाइम्स है, तो डबल टी हो गया ER, बटर, और FLY, फ्लाई। बटरफ्लाई में तो कहीं ओ नहीं दिख रहा है, तो इसलिए इसे हम लोग क्रॉस कर देते हैं। अब गोट। गोट की स्पेलिंग देखिए क्या होती है, GOAT, गोट। गोट में हमें वो साउंड मिल रहा है ना, ये देखिए दिख रहा है हमें, यहाँ पर है वो, तो इसे हम लोग टिक कर देते हैं। तो बेटा यही है, जिस भी पिक्चर में आपको ओ मिलता है, ओ साउंड रहता है, उसमें हम आगे टिक का निशान लगा देते हैं। और यही आज का आप लोगों का होमवर्क है बेटा, इसे आप लोग करिएगा और रीडिंग भी करिएगा। ठीक है, थैंक यू।